हेलो एवरीवन। सर्दियों की शुरुआत हो गई है और सर्दियां जब भी आती हैं अपने साथ सर्दी, खांसी और जुकाम को अपने साथ में ही लाती हैं। आज मैं आपके साथ एक ऐसी होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ। ये आपकी इम्यूनिटी को तो बूस्ट करेगी और आपको सर्दी, खांसी और जुकाम से भी बचाएगी। ये बनाने में भी बहुत ही आसान है, सिर्फ 5 मिनट में बनने वाली है और पीने में बहुत ही टेस्टी। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है, इसमें हम 1 बड़ा चम्मच देसी घी का डालेंगे और इसमें 1 चम्मच बेसन डालेंगे। गैस की फ्लेम लो ही रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो बेसन जल जाएगा। मैंने यहाँ पर 1 गिलास दूध के हिसाब से बेसन की क्वांटिटी ली है। अगर आप ज़्यादा दूध बनाने वाले हैं तो आप बेसन की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब बेसन को भूनते भूनते अच्छी खुशबू आने लगी है और इसका कलर भी चेंज हो गया है, तो हम इसमें अब 1 गिलास दूध डाल देंगे और इसे चलाते रहेंगे। अब इसमें मैंने 2 से 3 हरी इलायची ली है और इसे मैंने अच्छे से कूट लिया है। फ्रेश इलायची की खुशबू बहुत अच्छी आती है। यहाँ मैंने 2 चम्मच चीनी डाली है। मीठा आप अपने स्वाद के अनुसार लें। दूध में अच्छा उबाल आ गया है। अब टाइम है ड्राई फ्रूट डालने का। आपके घर में जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल हो या आपको जो भी पसंद हो आप उसे डाल सकते हैं। इसके अंदर आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और वो वैसे भी अच्छी होती है हेल्थ के लिए। इसे आप गर्मा गर्म ही सर्व करें। वैसे तो इसे पीने का कोई समय नहीं है, आप किसी भी समय पी सकते हैं, लेकिन आप इसे रात के समय लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि विंटर्स में रात को दूध पीने से होगा यह कि आपको घर से बाहर ठंड में नहीं जाना होगा, तो इसका असर ज़्यादा होगा। तो चलिए, हमारा बेसन वाला दूध बनकर तैयार है। इसे मैं यहाँ पर मिट्टी के कुल्हड़ में सर्व कर रही हूँ और ड्राई फ्रूट और केसर से गार्निश कर रही हूँ। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Okay friends, take care. Thanks for watching.